जी अस्सलाम वालेकुम। ये जी माशाल्लाह हमारा इलाका है, हमारा एरिया है और ये इस टाइम दरिया बन गया हुआ है। वो सिक्योरिटी गार्ड का बूथ भी बेचारे का गिर गया है और जहाँ तक मेरा ख्याल है कि ये कोई 3-3 फुट पानी है और आप देख सकते हैं रैंप की कंडीशन, वो आप घर देख लें। ये वो ये देख सकते हैं, ये सोते हाल है। तो हमारा इलाका जी ये साल हो गया, बाइक का गुजरना मुश्किल हुआ हुआ है।